हिचकी के मरीजों में अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसको आप अपना ध्यान बटाइए और कुछ ठंडा गर्म पेय पदार्थ ले लीजिए। अपने अगर आपको लगे तो आप अपने गले को सहरा लीजिए, छींक लीजिए आप। और कुछ पीनट वगैरह घर में रखे हों, पीनट बटर वगैरह हो, 1 चम्मच ले लीजिए। कुछ खा पी लीजिए और थोड़ा सा ध्यान बढ़ाइए, योगा करिए। इसको बहुत ही लाइट मूड से लेना चाहिए। सबको होती है हिचकी, लेकिन अगर घर में किसी को भी 48 घंटे से ज़्यादा की हिचकी है तो आप जल्द से जल्द डॉक्टर के पास जाएं, जिससे कि वो डॉक्टर उनका पूरा चेकअप करें और कोई जो बीमारी पनप रही है उसको जल्द से जल्द उसका पता लगा लें।